बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। एफआईए में जो टाइपिंग टेस्ट का सवाल चल रहा है ना, वैसे बहुत सारे बच्चे जो है ना पूछ रहे हैं कि सर टाइपिंग टेस्ट होगा या नहीं होगा। सो बच्चों, आपके सामने एडवर्टाइजमेंट है। सबसे पहले हमारे पास स्टेनोटाइपिस्ट है, जो क्लर्क स्टाफ है, ये स्टेनोटाइपिस्ट है, सिर्फ इसका ही देखना है। एएसआई, सब इंस्पेक्टर, कांस्टेबल का इनका कोई टाइपिंग टेस्ट नहीं है। सबसे पहले स्टेनोटाइपिस्ट में देखें तो बच्चों यहाँ पे लिखा हुआ है कि इंटरमीडिएट और मिनिमम स्पीड जो है ना वो 80 वर्ड्स पर मिनट, ये शॉर्ट हैंड चाहिए है, और 40 वर्ड पर मिनट टाइपिंग स्पीड चाहिए है। यहाँ पे आपका टेस्ट होगा, कब होगा? जब आप क्वालिफाई कर जाएंगे। ठीक है, क्वालिफाई करेंगे तो उसके बाद आपका टेस्ट होगा, ये बात आप याद रखें। उसके बाद अगला है अपर डिवीजन क्लर्क। अपर डिवीजन क्लर्क में बच्चों आपको आईटी कोर्स करना होगा। जब आप क्वालिफाई कर जाएंगे, इंटरव्यू हो जाएगा, आपकी सिलेक्शन हो जाएगी, उसके बाद आपको 3 हफ्तों का नेशनल आईटी जो बोर्ड है वो आपको ट्रेनिंग करवाएगा। इसमें आपकी टाइपिंग स्पीड कोई नहीं है, ठीक है, इसमें आपको फ्री हैंड है। लोअर डिवीजन क्लर्क जो यूडीसी का है, इसमें आपको 30 वर्ड्स पर मिनट जो है ना वो टाइपिंग स्पीड मांगी हुई है, ये आपको करनी होगी। और फिर भी आपको 3 हफ्तों का ये ट्रेनिंग कोर्स करना होगा आईटी का। मतलब आपने आगे चल के डिपार्टमेंट में कंप्यूटर के ऊपर ही काम करना है, तो आपको एक्सेल, पावर पॉइंट, पीपीटी, कम से कम ये वाली चीज़ें आनी चाहिए। कल को आपको कोई ऑर्डर बनाना पड़ सकता है, कोई ट्रांसफ़र ऑर्डर, कोई बजट का, कोई फाइनेंस का, कोई ड्यूटी का, कोई वॉच, मतलब कुछ भी चीज़ बनानी पड़ सकती है, तो ये आपको आनी चाहिए, ठीक है? उसके बाद हम असिस्टेंट का देखें ना, 15 स्केल है, क्योंकि ये इसने भी यही काम करना है। अंडर सुपरविजन ऑफ जो हाई रैंक ऑफिसर्स होंगे, अथॉरिटीज़ होंगी, असिस्टेंट डायरेक्टर हो गया, डिप्टी डायरेक्टर हो गया, तो इनके नीचे ये काम करते हैं असिस्टेंट तबका जो है ना। तो इसमें बच्चों सिर्फ़ 6 हफ्तों का आईटी कोर्स जो है ना वो खुद करवाएँगे, ये आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है। अच्छी बात है कि अगर आप बच्चों ये कोर्स कर लेते हैं, तो कल को किसी भी जॉब पे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। वैसे भी मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप में से कोई मेडिकल का स्टूडेंट भी है ना, तो कंप्यूटर की इस वक़्त बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ गई है। स्पेशली आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस जो एआई के टूल्स आ गए हैं, वो बगैर कंप्यूटर के कोई काम ही नहीं करते हैं। हर स्टूडेंट को कंप्यूटर थोड़ा बहुत आना चाहिए। तो ये आप लोगों का एक बर्निंग सवाल था। बाकी स्लिपें जो है ना अभी तक नहीं आई हैं, तो इसके लिए कुछ बच्चे फिर शुरू कर देते हैं कि सर मेरी स्लिप तो आ गई है। इस तरह ना किया करें, कोई फ़ायदा नहीं है इसका। जब स्लिप आएगी तो सबको पता चल जाएगा। अभी तक स्लिप का कोई इम्कान नहीं है। अभी बस आप लोगों के पास 10 से 15 दिन हैं, ये आप लोग अच्छे से लगाएँ और तैयारी करें अपनी। जब स्लिप आएगी ना आप सबको बता देंगे। अस्सलामु अलैकुम।